Assalamualaikum everyone, I hope you all are doing great and welcome back to our vlog part 2 of nature. In part 1, I shared about a very beautiful pond जो कि नागोया में है. तो अगर अभी तक आपने वो vlog नहीं देखा then do check it out because it's a very beautiful place. और आज के vlog में हम आपके साथ एक और बहुत ही famous tourist spot के बारे में share करेंगे and it is called Tateyama. काफ़ी फेमस जगह है और हर सीज़न यहाँ पे काफ़ी विजिटर्स आते हैं क्योंकि हर सीज़न यहाँ का व्यू डिफरेंट होता है. मोस्टली लोग यहाँ पे हाइकिंग के लिए या फिर स्कीइंग के लिए आते हैं. इसके पास ही में एक जगह थी जहाँ पे हम आज पिकनिक के लिए आए थे एंड देन वी डिसाइडेड कि एक बहुत ही खूबसूरत सी जगह है तातेयामा में शोमियो फॉल जो जापान का सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल है. तो हमने सोचा पिकनिक के बाद क्यों ना वहाँ जाया जाए. यहाँ से हार्डली 10 मिनट्स के ड्राइव पर एक पार्किंग एरिया है. उसके आगे आप कार लेकर नहीं जा सकते, यू हैव टू वॉक ऑन फुट. तो ये व्लॉग बेसिकली शोमियो फॉल तक की वॉक या फिर आप हाइकिंग भी कह सकते हैं उसके बारे में होगा. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. पार्किंग से कुछ ही मिनट की वॉक पर आपको एक मैप देखने को मिलेगा जिसमें इस एरिया की पूरी डिटेल बताई गई है. तो बेसिकली यहाँ पे वाटरफॉल के अलावा भी बहुत से डिफरेंट साइट्स हैं जो आप विज़िट कर सकते हैं. एक डैम भी है, स्की रिजॉर्ट है, प्लेग्राउंड एरिया है. तो यहाँ पे बहुत कुछ है जो आप विज़िट कर सकते हैं लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ शोमियो फॉल विज़िट करने के लिए आए हैं. तो यहाँ पे डिफरेंट स्पॉट्स के साथ उनकी टाइमिंग भी बताई गई है. तो शोमियो फॉल तक की यहाँ से वॉक तकरीबन 30 मिनट्स की है. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. As I said before, यहाँ पे हर सीज़न में आपको एक डिफरेंट व्यू देखने को मिलेगा. फॉर एग्ज़ाम्पल इन स्प्रिंग यहाँ पे आपको 20 मीटर्स की हाइट की स्नो वॉल्स देखने को मिलेंगी. एक काफ़ी आइकॉनिक व्यू होता है जो बहुत से टूरिस्ट को अट्रैक्ट करता है फ्रॉम ऑल अराउंड द ग्लोब. In autumn, you can see a very beautiful color contrast created by the nature. यहाँ पे trees का color totally change हो जाएगा from green to yellow to red. और माउंटेन्स की जो पीक है वो भी स्नोफॉल से कवर्ड होगी. तो एक बहुत ही डिफरेंट कलर कंट्रास्ट होगा जिससे एक बहुत ही अस्टॉनिशिंग सा व्यू देखने को मिलता है और जिसे कैप्चर करने के लिए काफ़ी लोग इसे ऑटम में यहाँ पर विज़िट करते हैं. तो बेसिकली एक ऐसी साइट है जहाँ पे आप विज़िट कर सकते हैं हर सीज़न में और हर सीज़न में ही आपको एक डिफरेंट व्यू देखने को मिलता है. एंड दैट इज़ द वेरी रीज़न कि ये ना ही सिर्फ जापान में बल्कि पूरी दुनिया में काफ़ी फेमस है. Alright, I guess we have reached our destination and it's just a few steps away and I'm so excited. So, are you ready to see one of the most highest waterfall in Japan? Just hold your breath for a moment and see this beautiful view. Here you go. Subhanallah, it really is breathtaking. Even the color of the water is so beautiful. This view is just stunning. जब हमने ये जगह विज़िट की थी तो वेदर थोड़ा सा क्लाउडी था लेकिन बाद में फिर स्काई क्लियर हो गया जिसकी वजह से हमें रेनबो भी देखने का चांस मिला. और ये वीडियो थोड़ी सी मैंने कैमरा में भी कैप्चर की है. It's not that clear but I hope you all can see it. ये सीन देखकर तो आप सबको यही लगा होगा कि बारिश हो रही है लेकिन ये वाटरफॉल की ही ड्रॉपलेट्स हैं जो कि हवा में मिक्स हो गई हैं और इसे देखकर ऐसे लग रहा है जैसे बारिश हो रही है. वाटरफॉल के हाइक तक की तो मैंने इतनी वीडियो इसमें शेयर नहीं की लेकिन यहाँ से वापस पार्किंग एरिया में जाने तक की मैंने सारी वीडियो यहाँ पे तकरीबन ऐड की है सो दैट यू कैन सी कि यहाँ का व्यू
कैसा है। तो बेसिकली यहाँ पे सनसेट का टाइम भी हो रहा था, जिसकी वजह से व्यू और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। सो आई थॉट व्हाई नॉट टू शेयर इट विद यू ऑल। सो आई होप यू विल enjoy watching the rest of the video as well. यहाँ पर साइड पर ऊपर थोड़े से बेंचेस लगे हुए हैं कि अगर आप हाइकिंग करते हुए थक गए हैं तो आप यहाँ पर बैठ के थोड़ी देर रेस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे हाइकिंग करने के लिए सिर्फ टीन एजर्स ही नहीं बल्कि छोटे बच्चे और साथ में एल्डरली लोग भी आते हैं। कैन यू बिलीव दैट? यहाँ से अभी आते हुए आई जस्ट सॉ अ वुमेन जो तकरीबन 70 से 80 ईयर्स के दरमियान में ही होंगी, और उनको देख के बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा था कि वो थक गई होंगी। एंड इट वाज वेरी शॉकिंग, क्योंकि पाकिस्तान में 60 और 70 के बाद इस एज में आके काफ़ी लोगों को बहुत सी डिजीज़ हो जाती हैं, बॉडी कमज़ोर हो जाती है। लेकिन यहाँ पे जापान में आपको 80 ईयर्स के लोग भी काम करते हुए नज़र आएंगे, स्टोर्स पे, मार्केट्स पे, खुद अपनी ग्रोसरी करने जाते हैं। तो काफ़ी एक हेल्दी इन लोगों ने अपना लाइफ स्टाइल रखा होता है, और शायद उसकी वजह ये भी है कि वो इस तरह हाइकिंग करते हैं, वॉक करते हैं अपनी बॉडी को मेंटेन रखने के लिए। यहाँ पे इतनी डिजीज़ भी नहीं होती लोगों को, मतलब कि एक एज में जाके होती हैं 80 क्रॉस करने के बाद। लेकिन पाकिस्तान में जिस तरह 40 क्रॉस करने के बाद आपके ऊपर एक डिजीज़ का अटैक हो जाता है, काफ़ी लोगों को शुगर होती है, ब्लड प्रेशर होता है। लेकिन यहाँ पे इतनी हद तक नहीं होता है, लेकिन बहुत कम होता है। आई थिंक इसकी वजह इनका फूड भी है। सब जानते हैं कि जापानीज़ फूड बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, क्योंकि ना ही ये अपने फूड में बहुत ज़्यादा स्पाइसेस यूज़ करते हैं, ना ही इनके फूड में ऑयल यूज़ होता है, बहुत कम यूज़ होता है। फ्राइड चीज़ों का ये यूज़ बहुत कम करते हैं, फ़िश बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो शायद उसकी वजह से इनका स्टेमिना बचपन से ही इतना बिल्डअप हो जाता है कि इनकी बॉडी स्ट्रॉन्ग रहती है। लेकिन पाकिस्तान में तो ऑयल के बगैर कुछ बन ही नहीं सकता। तो शायद ये भी वजह है इसकी कि यहाँ पे जापान में लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत ज़्यादा होती है, और इनके जो एल्डरली लोग होते हैं वो इतने स्ट्रॉन्ग और हेल्दी होते हैं कि अगर आप रोड पर एक वॉक करें तो आपको कुछ ऐसे भी घर देखने को मिलते हैं जिनके बाहर एल्डरली लोग गार्डनिंग कर रहे होते हैं, एक फुल फॉर्म में, हेल्थ में। तो देख के काफ़ी अच्छा भी लगता है। और इसके साथ मैं आपके साथ एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट शेयर करती हूँ कि यहाँ पे 12 साल तक के बच्चों को सोडा नहीं पीने देते। काफ़ी स्ट्रिक्ट होते हैं पेरेंट इस मामले में कि वो बच्चों को सोडा नहीं देते। फॉर एग्जांपल कोक हो गई, स्प्राइट हो गई, इस तरह के जितने भी सोडे वाले ड्रिंक्स हैं वो नहीं देते किड्स के, क्योंकि वो काफ़ी अनहेल्दी होते हैं। और यहाँ तक कि स्कूल में भी अगर कोई बच्चा सोडा लेकर जाए तो उसको काफ़ी डांट पड़ती है टीचर्स से, नहीं पीने दिया जाता यहाँ पे। एक यंग एज से ही उनको बता दिया जाता है कि उनके लिए क्या चीज़ नहीं हेल्दी और क्या हेल्दी है। काफ़ी स्ट्रिक्ट इस मामले में इनके पेरेंट्स होते हैं, और ये भी एक वजह है कि इन लोगों को डिसीज़ काफ़ी कम होती हैं। यहाँ तक कि इनके जो बेंतो बॉक्सेस होते हैं उसके पीछे उनकी कैलोरीज लिखी होती हैं, और उसके मुताबिक अपने एक दिन की सारी रूटीन बनाते हैं कि हमने एक दिन में कितनी कैलोरीज लेनी है। अक्सर ऐसे भी होते हैं जो नहीं करते, लेकिन बहुत सारे लोग उनको उस चीज़ को फॉलो करते हैं। इट इज़ सो फनी। जब मैं हाई स्कूल में अपनी फ्रेंड्स के साथ लंच लेने के लिए जाती थी तो मोस्टली ज़्यादा फ़ीसद मेरी फ्रेंड्स कैलोरीज फूड की चेक करती थी, एंड आई ऑलवेज यूज़ टू लाफ एट देम बिकॉज इट इज़ फ़नी कि आप इतनी ज़्यादा अपनी हेल्थ की केयर कर रहे हैं। लेकिन अच्छी बात भी है, क्योंकि फिर बाद में आपकी अपनी ही प्रॉब्लम्स कम होंगी, खुद ही डिजीज़ आपको कम होंगी। लेकिन इतनी ज़्यादा भी नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये लोग कुछ ज़्यादा ही करते हैं। फूड के बारे में बातें करके इट सीम्स मोर लाइक ए फूड व्लॉग रादर देन ए नेचर व्लॉग। लेकिन कुछ फन फैक्ट्स है जापान के बारे में विच आई थॉट वर इंटरेस्टिंग, सो आई शेयर्ड विद यू ऑल। और यहाँ पे हम वापस अपने डेस्टिनेशन पर पहुँच चुके हैं। यहाँ से कुछ ही तकरीबन 5 मिनट के वॉक पर पार्किंग एरिया है, एंड देन वी विल हेड बैक टुवर्ड्स होम। So after 1 hour of hiking we got a little hungry, so we bought these udon boxes। काफ़ी सिंपल सी डिश है लेकिन बहुत मज़े की होती है। तो अगर ये पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स में अवेलेबल हैं तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसी लगी।
पाकिस्तान में सुशी भी अब तो काफ़ी कॉमन हो चुकी है। आई एम नॉट श्योर कि अवेलेबल हैं या नहीं, लेकिन आप इसे घर में शायद इतने इजीली नहीं बना सकते क्योंकि इसके इंग्रेडिएंट्स काफ़ी डिफरेंट होते हैं और मार्केट में भी काफ़ी मुश्किल से मिलेंगे। But I really hope you have enjoyed watching today's video, and if you did, don't forget to hit that like and subscribe button. Thanks for watching, and until next video, Allah Hafiz.